पानी तो बहुत भर गया। हाँ, झुग्गी झोपड़ी सब बह गई, दही गई। सामान वामान निकाल पाएंगे? सामान थोड़ा बहुत निकालन, थोड़ा बहुत हम चला गया। अब एक बहुत बार नुकसान। पानी सहीगा रहेगा तो क्या कर सकते, नुकसान ज्यादा हो गया। नुकसान ज्यादा होगा। यहाँ पे कैसी व्यवस्था है खाना पीने की? ये व्यवस्था कौनो नहीं, खाना पानी कोई पानी पिया रहे, पानी पीते रहो। खाना वाना नहीं आता है? इधर कुछ नहीं आता है। उधर डीएनडी जो आता है तो वही 12-1 बजे 2 बजे 2 बजे कोई भूखा थोड़ी बैठे रहेगा। तो यहाँ विधायक जी तो आए हुए हैं कि नहीं कभी? यहाँ तो नहीं आए विधायक कोई नहीं देखने। और केजरीवाल की राज में तो 75 जने आए देखने, खाना पानी सब है।